आप सभी भाइयों को तहे दिल से ईद मुबारकबाद। और आज की जो स्पेशल ऑफर है मल्टीमीटर का, जो भाई परचेज करना चाहते हैं smgroupmaster.com पे अपना साइन अप कीजिए। साथ में आज की क्लास की जो प्राइज रहने वाली है वो आप लोग कमेंट बॉक्स में डालें कि मल्टीमीटर क्या प्राइज में सीखना चाहते हैं। जो भी प्राइज सबसे ज़्यादा कमेंट आएगा उसी प्राइज लिस्ट पे मल्टीमीटर का क्लास दे दिया जाएगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।